লোকসভা নির্বাচনের বাড়ি বাড়ি গ্রহণ পর্ব সমাপ্ত হয়েছে নির্বাচন কমিশন এই বছর এক প্রশংসনীয় উদ্যোগ নিয়েছে পঁচাশি বছর ও তার বেশি বয়সী ভোটারদের এবং দিব্যাঙ্গ ভোটার বাড়িতে গিয়ে প্রশাসনের লোকেরা ভোট গ্রহণ করছে রাজ্যে এই প্রক্রিয়া শুরু হয়ে গেছে শুক্রবার ছ নম্বর আগরতলা বিধানসভা কেন্দ্রে এই ধরনের ভোটারদের বাড়ি বাড়ি গিয়ে ভোট গ্রহণ করা হয় কঠোর নিরাপত্তার মধ্য দিয়ে ভোট ভোটকর্মীরা বাড়িতে গিয়ে ভোট গ্রহণ করছে গোটা বিষয়টি তদারকি করছেন রিটার্নিং অফিসার তথা পশ্চিম ত্রিপুরার জেলা শাসক ডক্টর বিশাল কুমার তিনি জানান পশ্চহীম ত্রিপুরা লোকসভা আসনে চার হাজার পাঁচশো জন হোম ভোটার রয়েছেন ইতিমধ্যেই প্রায় ছত্রিশ থেকে সাঁয়ত্রিশশো ভোটার ভোট দিয়ে ফেলেছেন বয়স্ক ও দিব্যাঙ্গ ভোটাররাও নির্বাচন কমিশনের এই সিদ্ধান্তে খুশি তেমনি সতেরো ও আঠেরো এপ্রিল পূর্ব ত্রিপুরা সংসদীয় আসনের জন্য বাড়ি বাড়ি ভোটগ্রহণ প্রক্রিয়া অনুষ্ঠিত হবে পশ্চিম ত্রিপুরা লোকসভা আসনে মোট চার জন বাড়িতে থেকে ভোটার ভোটাধিকার প্রয়োগ করেছেন তেমনি পূর্ব ত্রিপুরা লোকসভা আসনে বাড়িতে থেকে চার জন ভোটাধিকার প্রয়োগ করেছেন এদিন জেলাশাসক ডক্টর বিশাল কুমার বলেন ছ নম্বর আগরতলা বিধানসভা কেন্দ্রের একজন ভোটার অসুস্থ তাই তিনি পোস্টাল ব্যালটে ভোট দেওয়ার আবেদন করেছিলেন পোস্টাল ভ্যালিট হোরায় ভোটার সিটি ফাইভ প্লাস সি उनके ही यहाँ पे जो पोस्टल बैलेट की कार्रवाई चल रही है उसी को देखने आए हैं आज हम है लोग छः अगरतला में हैं आईटीआई टी आई इंद्रनगर के आसपास और एक वोटर के वहाँ आए हैं जिनको शारीरिक समस्याएं हैं जिस वजह से वो पोलिंग स्टेशन पे जा वोट नहीं दे सकते तो उन्होंने पोस्टल वोटिंग का सेलेक्ट किया गया और जितने भी हमारे लोगों ने पोस्टल बैलेट सेलेक्ट किया है उसमें से 80 टू 90 परसेंट का जो पोस्टल बैलेट है आज दोपहर तक ख़त्म हो गया हम उम्मीद करते हैं कि दो से तीन बजे तक बाकी पोस्टल बैलेट भी खत्म हो जाएगा और इसमें हमें जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो उन सभी पॉलिटिकल पार्टीज अथवा कैंडिडेट का साथ मिल रहा है पुलिस की भी काफ़ी अच्छी आप देख सकते हैं प्रेजेंस है और बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से जो भी ईसीआई गाइडलाइंस है विद इन कैमरा ये सारी कार्रवाई चल रही है और मैं उम्मीद करता हूं कि बाकी लोग जिनका भी पोस्टल बैलेट बचा हुआ वो भी इस तरीके से अपना पोस्टल बैलेट आज शाम तक इस्तेमाल करेंगे कितना वोटर है इस, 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 इस टोटल अगर आप ईस्ट पीसी में देखेंगे ईस्ट पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिटेंसी में तो लगभग पैंतालीस सौ अस्सी वोटर्स हैं जिसमें से अभी तक जो मुझे जानकारी मिली है छत्तीस सौ सैंतीस सौ ने अभी तक वोट दे दिया है हम उम्मीद करते हैं कि ज़्यादातर वोट लोग दे देंगे इनमें से शायद दो तीन परसेंट लोग जो बीमार हैं अथवा घर पर नहीं हैं उनको हम देखेंगे वो और किस तरीके से वोट दे पाते ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज़ डेली भारत